And you are already been covered with the topic that is management as a professional. And even we have covered the topic that is University of Management in the previous video. And that what we have learned that management principles are universal and practice and technique are not. In that we have learned the points that favor in the university. That is, what are the principles or what are the argument which can favor in favor of University of Management. And even we have learned that what are the arguments which favor against the University of the Management, like objectives are differed in different organization as per the type of the industry or as per the objective being defined in every organization in different way. Philosophy of each and every organization will be different, and even we have seen that the culture of different organization will be different. So that was the argument in against of the University of Management. Today we are moving to another topic, that is a managerial role. Now under that there are three broad category of role that a manager need to perform in an organization. Again I'm repeating, there are three broad categories of role that a manager need to perform in an organization. That can be an interpersonal role, that can be an informational role, and that can be a decisional role, which you can see in the PPT. The first one kya hai? Interpersonal role. Second one kya hai? Informational role. And third one kya hai? Decisional role. Within each category of role, there are different role has been discussed in our video section. Har ek role ke andar different role way mein hum manager jo hai wo perform karte hai. To wo hum abhi covered karne wale hai. First one, that is interpersonal role. Now what is meant by interpersonal role? Interpersonal role of a manager are concerned with is interacting with the other person. Interpersonal role ye hota hai ki manager are being concerned with the interaction with other person, both the organization member and even the outsider of the organization and even the client of an organization. So interpersonal role kya hota hai? Interpersonal are the role performed by the manager to have interaction with the person, both from the organization, both even the organization member and even the outsiders and even the client of the organization. Under that there are three types of interpersonal role you can see in the PPT. The first one is figurehead role, second one is a leadership role, and third one is a liaison role. Now what is mean by a figurehead role? Theek hai, to wo hum samjhenge. Figurehead role, a manager perform a activity which are ceremonial and symbolical in nature. This include greetings to visitor. Theek hai, jab organization mein jo visitors aate hain usko greet करना, उसकी सोशल फंक्शन को अटेंड करना, एंड वी नीड टू गिव रिवॉर्ड टू अ डिजर्विंग एम्प्लॉय, दैट इज अ फिगर हेड रोल. फिगर हेड रोल मतलब मैनेजर ऐसे एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं विच आर सेरेमोनिक एंड सिम्बॉलिक इन नेचर. मीन्स हम जैसे कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में कोई विजिटर आए तो उसको ग्रीट करना, ठीक है, उसको ट्रीट करना, दैट इज अ रोल बींग परफॉर्म बाय मैनेजर. कोई सोशल फंक्शन है उसको हम अटेंड कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन का, उसको हम फिगर हेड रोल बोलेंगे. इवन रिवॉर्ड, हम कोई डिजर्विंग एम्प्लॉय को कोई रिवॉर्ड दे रहे हैं उसको हम बोलेंगे फिगर हेड रोल. The next one is a leadership role, that is very simple role being performed by the manager. Manager being a leader role, okay, it involves leading his subordinate and motivating them for willing contribution. लीडरशिप रोल मतलब क्या है? मैनेजर एक लीडर रोल के हिसाब से परफॉर्म करता है अपना रोल, जहाँ पे वो अपने सबॉर्डिनेट को लीड कर रहा है, विच इन्वॉल्व लीडिंग हिज सबॉर्डिनेट एंड इवन मोटिवेटिंग देम फॉर विलिंगली कंट्रीब्यूशन. और वो लोग को मोटिवेट कर रहे हैं जिससे वो लोग का विलिंगली कंट्रीब्यूशन जनरेट हो. Next one is a liaison role. The manager serve as connecting link between his organization. Liaison मतलब क्या? एक link हमें connect करना है between his organization and outsider as well as the inside the organization between different department. हमारे organizer और हमारे जो customer जो outsider है वो दोनों के में link create करना being a liaison role. And even इनसाइड द ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे डिफरेंट डिपार्टमेंट अपनी एक्टिविटी परफॉर्म करें वहाँ पे भी हमें लिंक जो है वो क्रिएट करनी है. तो मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस रोल इज टू मेंटेन अ लिंक बिटवीन द ऑर्गेनाइजेशन एंड इवन इन द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. तो इंटरपर्सनल रोल में हम फिगर हेड रोल मैनेजर परफॉर्म करता है, लीडरशिप रोल परफॉर्म करता है और लाइजन रोल परफॉर्म करता है. फिगर हेड रोल मतलब क्या? जो हम विजिटर को ग्रीट कर रहे, सोशल फंक्शन अटेंड कर रहे, डिजर्विंग एम्प्लॉय को ग्रीट कर रहे का तो रिवॉर्ड दे रहे, दैट इज अ फिगर हेड.
लीडर रोल. लीडर रोल में क्या, हम हमारे सबॉर्डिनेट को लीड कर रहे हैं, हम हमारे सबॉर्डिनेट को मोटिवेट कर रहे हैं, जिससे वो लोग का विलिंगली कंट्रीब्यूशन होगा. लाइजन रोल मतलब क्या है, जहाँ पे हम यहाँ पे मैनेजर को एज अ मैनेजर हम क्या जनरेट कर रहे हैं, एक लिंक जनरेट कर रहे हैं बिटवीन द ऑर्गेनाइजर एंड द आउटसाइडर, एंड इवन वी आर जनरेटिंग द लिंक बिटवीन द डिफरेंट डिपार्टमेंट. दैट इज़ अ लाइजन रोल. सो होप यू आर क्लियर विद द इंटरपर्सनल रोल. नाउ द सेकेंड रोल इज़ योर इंफॉर्मेशनल रोल. नाउ वॉट इज मीन बाई इंफॉर्मेशनल रोल? ठीक है, इंफॉर्मेशनल रोल ऑफ अ मैनेजर इंक्लूड अ कम्युनिकेशन given and taken information both within and outside the organization. Information role ये होता है जहाँ पर manager अपना communication either वो दे सकता है either वो receive कर सकता है. तो given and taken the information both within the organization and outside information. जब भी आप communication within the organization करते हो तो आप कोई information आप देते भी हो और कोई information आप receive भी करते हो. वैसे ही outside organization के world में होगा कि outside आप कोई information देते भी हो और outside से कोई information आप लेते भी हो. तो यहाँ पे भी there are different types of role being performed इन अ इंफॉर्मेशनल रोल. तो फर्स्ट वन क्या है, मॉनिटरी रोल. मॉनिटरी रोल मतलब क्या है, जहाँ पर मैनेजर ट्राई टू हैव अ कंस्टेंट कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट द एक्टिविटी विच अफेक्ट द ग्रोथ ऑफ ऑर्गेनाइजेशन. यहाँ पे कंटिन्यूस इंफॉर्मेशन जो कलेक्ट की है उसका, जिस इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है उसे हमारा ऑर्गेनाइजेशन का ग्रोथ होगा उसको कंटिन्यूस वो मॉनिटर करेगा कि वो इंफॉर्मेशन उसने जो कलेक्ट की है वो प्रॉपर है कि नहीं. इवन इनसाइड द ऑर्गेनाइजेशन विच मे इंक्लूड इनसाइड और आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन. सेकेंड वन क्या है, डिसमिनेटरी रोल. डिसमिनेटरी रोल मतलब क्या, मैनेजर ऑलवेज ट्राई टू डिस्ट्रीब्यूट इन्फॉर्मेशन टू हिज शेयर होल्डर्स टू हिज सबॉर्डिनेट. ठीक है, शेयर होल्डर्स से ज़्यादा वो सबॉर्डिनेट को इन्फॉर्मेशन पास करेगा हु मे अदरवाइज नॉट इन पोजिशन टू कलेक्ट इट. ठीक है, बिकॉज मैनेजर को जितनी इन्फॉर्मेशन हम सबॉर्डिनेट मैनेजर हैज अ मैनेजर डिस्ट्रीब्यूट अपनी इन्फॉर्मेशन सबॉर्डिनेट को करेगा उतना ही सबॉर्डिनेट अपने ईजी वे में जो गोल है वो अचीव कर सकता है. डिसमिनेटरी रोल में क्या होगा, मैनेजर डिस्ट्रीब्यूट इन्फॉर्मेशन टू हिज सबॉर्डिनेट. उसके बाद स्पोक्समैन. स्पोक्समैन मतलब क्या होगा कि मैनेजर रिप्रेजेंट हिज ऑर्गेनाइजेशन वाइल इंटरेक्टिंग विद अदर. जब दूसरे आउटसाइडर के साथ वो इंटरेक्शन कर रहे हैं तो बीइंग अ मैनेजर ही इज रिप्रेजेंट इन द ऑर्गेनाइजेशन. आप एज अ मैनेजर यू आर रिप्रेजेंटिंग द होल ऑर्गेनाइजेशन. तो यू आर स्पीकिंग लाइक अ स्पोक पर्सन टू अवर आउटसाइडर. तो वेन एवर मैनेजर रिप्रेजेंट हिज ऑर्गेनाइजेशन बाई इंटरेक्टिंग विद आउटसाइडर ही इज एक्टिंग एज अ स्पोक पर्सन. जहाँ पे वो कस्टमर हो सकते हैं, फाइनेंसर हो सकते हैं, गवर्नमेंट हो सकते हैं, सप्लायर जिसके साथ वो इंटरेक्शन कर रहा है, तो वहाँ पे वो ऑर्गेनाइजेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है. उसके बाद नेक्स्ट वन इज योर डिसीजनल रोल. ठीक है, बीइंग अ डिसीजनल रोल वेयर अ मैनेजर इन्वॉल्व चूजिंग द मोस्ट एप्रोप्रिएट अल्टरनेटिव आउट ऑफ अवेलेबल. ठीक है, डिसीजनल रोल कब होगा, डिसीजन कब लेते हैं, जब बहुत सारे ऑल्टरनेटिव होंगे तभी डिसीजन लेते हैं, एक ऑल्टरनेटिव होगा तो कभी हम डिसीजन नहीं लेते. तो डिसीजन रोल ऑफ मैनेजर इन्वॉल्व चूजिंग द मोस्ट अप्रोप्रिएट अल्टरनेटिव आउट ऑफ अवेलेबल अल्टरनेटिव. यहाँ पे डिसीजन रोल में मैनेजर परफॉर्म फोर रोल. ठीक है, तो फर्स्ट रोल क्या है, एज एन एंटरप्रेनर. एंटरप्रेनर वी नो दैट मैनेजर अज्यूम सर्टेन रिस्क which is necessary for the future profit of the organization. As an entrepreneur, manager assumes certain risks which is necessary for the future profit of an organization. तो वहाँ पर वो entrepreneur का role कर रहा है. उसके बाद है distribution handler role, जहाँ पर manager he is trying to handle the situation or factor. देखिए distribution role मतलब क्या, जो जो organization के लिए affect हो सकते हैं, ठीक है, वो डिस्ट्रीब्यूशन हैंडल को वो कंट्रोल करता है. तो बिंग अ मैनेजर ही ट्राई टू हैंडल द सिचुएशन और फैक्टर विच इज रिस्क फॉर द नॉर्मल फंक्शनिंग ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, लाइक एम्प्लॉय की स्ट्राइक, शॉर्टेज ऑफ रॉ मटेरियल, एम्प्लॉय की कंप्लेंट्स, एम्प्लॉय की ग्रीवनेस, ये सब डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है वाइल परफॉर्मिंग द एक्टिविटी वाइल रीचिंग द गोल. तो ये सारे डिस्ट्रीब्यूशन का वो हैंडलर करता है, तो वो डिस्ट्रीब्यूशन हैंडल भी कर रहा है. उसके बाद रिसोर्स एलोकेटर. बीइंग एन मैनेजर यू नीड टू एलोकेट रिसोर्सेज टू लाइक ह्यूमन रिसोर्सेज हो कि फिजिकल रिसोर्स है कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज है अकॉर्डिंग टू नीड ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. तो बीइंग एन मैनेजर यू आर परफॉर्मिंग अ रिसोर्स एलोकेटर रोल ऑल्सो. निगोशिएटर रोल. निगोशिएटर रोल मतलब क्या होगा, अ मैनेजर निगोशिएट विद वेरियस इंटरेस्ट ग्रुप इन द ऑर्गेनाइजेशन. हर एक
ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी ग्रुप है वो हर एक ऑर्गेनाइजेशन के ग्रुप के साथ वो निगोशिएट करता है, वो सप्लायर के साथ निगोशिएट कर रहा है अबाउट रॉ मटेरियल प्राइस, वो एजेंसी के साथ निगोशिएट कर रहा है वेल हैविंग अ कॉन्ट्रैक्ट, वो एम्प्लॉय के साथ निगोशिएट कर रहा है अबाउट द सैलरी, शेयर होल्डर के साथ निगोशिएट कर रहा है अबाउट द इंटरेस्ट, तो अबाउट द कैपिटल इन्वेस्टमेंट, तो हर एक रोल जो है वो निगोशिएट कर रहा है हर एक ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर के साथ, तो दैट इज़ अ निगोशिएटेड रोल. तो दिस वॉज द टॉपिक दैट इज अबाउट द मैनेजर रोल बींग परफॉर्म बाई द मैनेजर इन द ऑर्गेनाइजेशन. होप यू आर क्लियर विद दिस वीडियो. जस्ट गो थ्रू द टॉपिक एंड जस्ट अंडरस्टैंड एंड जस्ट वॉच आउट द वीडियो सो यू कैन अंडरस्टैंड द टॉपिक ऑफ मैनेजर रोल. थैंक यू स्टूडेंट्स फॉर लिसनिंग.